हेलो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि अपने खुद के नाम का रिंगटोन कैसे बनाएं। जैसे कि आप किसी भी एप्लीकेशन से बनाते हो तो आपको वहाँ पे अच्छा रिंगटोन नहीं बनता है, लेकिन मैं आपको एक ऐसे ट्रिक एंड टिप्स के बारे में बताने वाला हूँ जिसके मदद से बहुत ही अच्छा रिंगटोन बना सकते हो खुद के नाम का, चाहे किसी के भी नाम का, बहुत ही आसानी से और अच्छा रिंगटोन बना सकते हो। जैसे मैं आपको पहले सुना देता हूँ। जैसे मैं इसे ओपन किया हूँ तो उसके बाद यहाँ पे सुन सकते हो फ्रेंड। जैसे कि फ्रेंड यहाँ पे आप सुन पा रहे होंगे, बहुत ही मस्त रिंगटोन बना सकते हो। इसमें बहुत तरह का आता है, जो भी आप बनाओगे इसमें जैसा ही आप बनाना चाहते हो बन जाएगा। ओके फ्रेंड, तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखें और कहीं पे स्किप न करें। मैं हूँ इफ्तिखार और आप देख रहे हो टेक्निकल इफ्तिखार यूट्यूब चैनल। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन के बटन को दबा के ऑल पे सेलेक्ट कर ले, ताकि आने वाली इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, आपको एक एप्लीकेशन लोडिंग करना होगा, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा फ्रेंड्स। आप वहां से लोडिंग कर लेना है, वो भी बिल्कुल ही लो क्वालिटी का। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे, इसका लोगो कुछ इस तरह का होगा। तो आपको इसे ओपन करना होगा। तो दोस्तों, जैसे आप ओपन करोगे तो आपसे परमिशन मांगेगा, तो फ्रेंड आपको परमिशन अलाउ कर देना है। उसके बाद आप यहाँ से अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हैं। उसके बाद किसी भी सॉन्ग को यहाँ पे एडिट करके उसमें भी आप रिंगटोन बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे और भी मिल जाता है फनी फनी रिंगटोन। उसके बाद मैं आपको यहाँ पे अपने नाम का रिंगटोन बनाना है, तो आपको पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद एड को कट कर देना है, ये बिल्कुल ही फ्री है। तो आपको यहाँ पे अपने नाम का रिंगटोन बनाना है, तो आपको पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा, तो आप यहाँ से अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एमडी इफ्तिखार। ये बिल्कुल ही फ्री है और बहुत ही आसान है। इस ट्रिक की मदद से बहुत ही आसानी से बना सकते हो अपने नाम का रिंगटोन। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख पाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ये सिंपल रिंगटोन है। और आपको अच्छा रिंगटोन बनाना है तो आपको बैक आना होगा। उसके बाद आपको दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। आप यहाँ से सिंपल रिंगटोन बना सकते हो और दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ से बहुत ही अच्छा रिंगटोन बना सकते हो अपने नाम का, जैसा चाहोगे वैसा बना सकते हैं। तो आपको यहाँ पे सिर्फ अपने को बीच में नाम डालना है आपको। जैसे मैं डाल लेता हूँ एमडी इफ्तिखार। तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैं अपना नाम डाल दिया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे इसको सही कर देना है। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे जैसे लिखा हुआ हाय, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आपको और भी मिल जाता है। जैसे यहाँ पे मिल जाता है मिस्टर इफ्तिखार, डियर इफ्तिखार। तो मैं यहाँ पे यहाँ पे मैं दे देता हूँ मिस्टर इफ्तिखार। मैं यहाँ पे मिस्टर पे क्लिक कर देता हूँ। चाहे आप कुछ भी यहाँ से आप कर सकते हैं चॉइस। तो मैं यहाँ से मिस्टर कर लेता हूँ। जैसे मिस्टर पे क्लिक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पे आपको मिल जाता है योर फोन इज रिंगटोन प्लीज एडेप्ट कॉल। तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। चल यहाँ पे और भी आपको ऑप्शन मिल जाता है, जो आपको यहाँ से चॉइस करना है आप यहाँ से कर सकते हो। तो मैं यहाँ से ये वाला कर लेता हूँ, योर फोन इज रिंगटोन। तो मैं ये वाला कर लेता हूँ। इस वजह से आप क्लिक करोगे उसके बाद आपको प्ले पर क्लिक करना है। यहाँ से आप देख पा रहे हो वॉल्यूम का आवाज़ कम और बेसी कर सकते हो। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे प्ले पे क्लिक करना होगा। जैसे आप प्ले पे क्लिक करोगे तो ये कुछ समय लेगा। उसके बाद आपके नाम का रिंगटोन बना देगा। जैसे कि आप यहाँ पे सुन पा रहे होंगे, ये मेरे नाम का रिंगटोन बन चुका है। आपको अगर सेव करना है, इसको अपने रिंगटोन बनाना है, रिंगटोन में लगाना है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ से आपको ओके कर देना है। उसके बाद कुछ समय लगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे जितना आप यहाँ से वॉल्यूम देना चाहते दे सकते। तो मैं यहाँ से फुल कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ से आप प्ले करके सुन भी सकते हो एकदम। तो यहाँ पे सुन लेता हूँ पहले। जैसे कि आप यहाँ पे सुन पा रहे होंगे, बहुत ही अच्छा क्वालिटी में ये रिंगटोन बनाएगा आपके नाम का। अगर सेट करना हो तो आपको यहाँ पे सेट ए रिंगटोन पे क्लिक करना होगा और यहाँ से बहुत ही आसानी से सेट कर सकते हो रिंगटोन। उसके बाद दोस्तों, आप यहाँ से शेयर भी कर सकते हो इस रिंगटोन को, जिसके नाम का आप अगर दूसरे के नाम के रिंगटोन बनाते हो तो यहाँ से आपको शेयर कर देना आगे। तो आपको सेट करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आपके रिंगटोन में सेट हो जाएगा खुद के नाम का रिंगटोन, आपके नाम का रिंगटोन। तो फ्रेंड, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दें, ताकि वो भी बहुत ही आसानी से अपने नाम का रिंगटोन बना पाए
ओके फ्रेंड। और फ्रेंड आपको मोबाइल से संबंधित, फ़ोन सेटिंग से संबंधित और ऐप से संबंधित जानकारी चाहिए तो कमेंट में पूछ सकते हो। फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। नमस्ते, सत श्री अकाल, सलाम।